चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना, और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना। तो दोस्तों, कई बार प्रॉब्लम्स इतनी बड़ी हो जाती है कि हम लोग उनका सोल्यूशन भी नहीं ढूंढ पाते, या फिर सोल्यूशन सामने होते हुए भी हम सोल्यूशन कर नहीं पाते। तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, रेगुलर टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड यूट्यूब चैनल को यूट्यूब पर रोज देखना है, ताकि हो सकता है आपको सोल्यूशन वहां पर मिल जाए। तो रिसेंटली जी बोर्ड को लेकर कई सारे लोगों ने कई सारे सवाल पूछे कि भाई जी बोर्ड में ये जो प्रॉब्लम हो रहा है, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे निकाले। यानी कि जो साउंड आता है जी बोर्ड में, जो बीप साउंड आता है, जब भी आप वॉइस टाइपिंग करते हो तो ये जो बीप साउंड है काफ़ी ज़्यादा इरिटेट आप लोगों को करने लगता है। तो इस बीप साउंड का हम क्या कर सकते हैं, तो इस बीप साउंड का सोल्यूशन क्या है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पर हम आपको टेम्पररी सोल्यूशन बताते हैं कई बार, और कई बार परमानेंट सोल्यूशन भी बता देते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इस प्रॉब्लम का टेम्पररी सोल्यूशन बताएंगे। इस प्रॉब्लम का परमानेंट सोल्यूशन तो गूगल वाले ही कर सकते हैं। अभी गूगल के प्रोडक्ट्स है ये सारे, तो गूगल वाले इन प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकते हैं। आपको सिंपल, सबसे इंपॉर्टेंट तो आपको जब भी कोई प्रॉब्लम हो किसी भी चीज़, किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू या किसी भी फीचर के थ्रू, आपको फीडबैक देने हैं। अगर आप फीडबैक नहीं दोगे तो ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होंगे। तो फीडबैक दीजिए और प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कीजिए। बाकी सॉल्यूशन तो हम लोग आप लोगों को यहाँ पर बताने के लिए है। तो फीडबैक देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग अगर जी बोर्ड में आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग जी बोर्ड को जो है प्ले स्टोर में आप जाके फीडबैक दीजिए। और फीडबैक देने से होता है, ऐसा नहीं कि कुछ नहीं होता है। आप लोग कोशिश कीजिए, आप लोग फीडबैक दोगे तो ज़रूर उसके सोल्यूशन भी निकलेंगे। ये जो प्रॉब्लम्स हो रही है टॉकबैक के साथ हो रही है, तो आप लोगों को करना ही है कि टॉकबैक को भी फीडबैक देना है, यानी कि एंड्रॉइड एक्सेसिबिलिटी स्वीट वालों को और जी बोर्ड वालों को भी फीडबैक्स देने हैं। आप लोग फीडबैक देंगे तो ये प्रॉब्लम जल्द ही सॉर्ट आउट हो जाएगा। अब हम यहाँ पर सॉल्यूशन बताएंगे कि आप लोगों को करना क्या है। हमने एडिट बॉक्स यहाँ पर खोला हुआ है, हम कुछ टाइप करेंगे। ठीक है, हम यहाँ पर कुछ नॉर्मल टाइप करेंगे। बोली को लिखाई में बदल। ठीक है, अब आप इसको डबल टैप करोगे तो ये एक्टिवेट होगा। देखिए, नमस्कार दोस्तों। अब जैसे हम स्वाइप करेंगे तो ये है ना, ये कंटिन्यूसली डिस्टर्ब करता रहेगा। ठीक है, तो पहले हम ये जो लिख रहा है इसको पहले डिलीट कर देते हैं। सिलेक्शन मोड को ऑन कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मिटाएं। ठीक है, हमने टेक्स्ट को ही क्लियर कर दिया। अब हम क्या करेंगे, पहले नॉर्मल कुछ लिखेंगे। बोली को लिखाई में बदल। नमस्कार दोस्तों। ठीक है, अब इसने लिख दिया। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा वेट करते हैं, हम रुक जाते हैं थोड़ा सा, है ना, बोलने। हम अगर कहीं भी टच करेंगे तो ये बोलता ही रहेगा, स्क्रीन पर टच करेंगे तो, और ये लिखता भी रहेगा। तो इसको पहले बंद करते हैं। फिर से स्टार्ट करते हैं इसको लिखना। रुकिए एक मिनट। नमस्कार। हाँ, इसको पहले क्लियर करते हैं। नमस्कार दोस्त, मिटाएं। ठीक है, अब हमने पहले इसको क्लियर कर दिया। हम यहाँ पे कुछ लिखते हैं। बोली को लिखाई में बदलने की सुविधा इस्तेमाल करें। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, ठीक है, अब हमने ये लिख लिया। की सुविधा बंद हो गई। ठीक है, अब हमने यहाँ पर ये लिख लिया, देखेंगे। नमस्कार दोस्तों। ठीक है, अब हमने एक बार लिख लिया। थोड़ा सा आपको लिखना है पहले, है ना, जो भी आप लिखना स्टार्ट कर रहे हो। अगर आपको कुछ बड़ा सा लिखना है, छोटा सा लिखना है तो प्रॉब्लम नहीं है। सिंपल चीज है, आपको अगर लिखना है यहाँ पर, है ना, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। 4 सेकंड 5 सेकंड वेट करिए लिख लेने के बाद। जैसे नमस्कार दोस्तों हमने बोला, और 4 सेकंड 5 सेकंड रुकिए, स्पेस एंटर करिए, है ना। आपका जो टेक्स्ट है वो लिखा हुआ है वो रुक जाएगा, वॉइस इनपुट भी रुक जाएगा। अब आप कंटिन्यूसली वॉइस टाइपिंग करना चाहते हो, है ना, थोड़ा थोड़ा लिखना चाहते हो, तो अब एक बार पहले आपको एक सेंटेंस या एक वर्ड कुछ भी लिख लेना। जैसे हमने लिखा नमस्कार दोस्तों, एक बार लिख लिया हमने और रुक गए। अब यहाँ पर हम कुछ भी बड़ा लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। यहाँ पर एडिट बॉक्स में पहले से थोड़ा सा लिखा हुआ है। अब ये सिर्फ व्हाट्सएप में, बाकी किसी और जगह पर अगर आप लिख रहे हो तो प्रॉब्लम नहीं है, आप इजीली कर पाओगे। लेकिन व्हाट्सएप में क्या होता है, कर्सर सेंड बटन पे चले जाने के बाद स्क्रीन पर कहीं भी डबल टैप करते हो आप तो सेंड बटन मैसेज सेंड हो जाता है। तो ये व्हाट्सएप का प्रॉब्लम है। बाकी कहीं और किसी जगह पे करोगे तो ये तरीका कभी भी काम करेगा।
अब यहाँ पर हम लोग देखिए वॉइस इनपुट पे डबल टैप करेंगे, Thumbs up. बोली को लिखाई में बदलने की सुविधा इस्तेमाल करें। ठीक है। स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे हम लोग, इसको चालू करेंगे। आपको यदि ये तरीका पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करें। आपको यदि यह तरीका पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करें। Replaced. आपको यदि यह तरीका पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करें। आपको यदि यह नमस्कार दोस्तों, आपको यदि यह तरीका पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करें। Window WhatsApp. आप लोगों ने देखा ये इसने अनाउंस भी कर दिया कि हमने क्या लिखा, और इसने जो है क्लिकिंग साउंड भी नहीं दिया। हमने क्या किया, हमने बस स्क्रीन पर डबल टैप कर दिया, किसी भी जगह पर डबल टैप कर देना है आपको। ठीक है, आप लिखते जाइए और स्क्रीन पर डबल टैप करते जाइए, ये रीड करता जाएगा। देखिए, बोली को लिखाई में यदि ये वीडियो पसंद आए तो जरूर सभी के साथ शेयर करें, डबल टैप। यदि यह वीडियो पसंद आए तो जरूर सभी के साथ शेयर करें, डबल टैप। यदि ये वीडियो पसंद आए तो सभी के साथ शेयर करें, डबल टैप। यदि यह वीडियो पसंद आए तो सभी के साथ शेयर करें, डबल टैप। आप ये बात ध्यान से सुने कि हम स्क्रीन पर डबल टैप कर रहे हैं वॉइस इनपुट को स्टार्ट करने के लिए भी और वॉइस इनपुट को बंद करने के लिए भी। फिर रोकेंगे, ठीक है। हमने आप लोगों ने देखा यहाँ पर हमने ये लिखा और वॉइस इनपुट को स्टार्ट और स्टॉप भी कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए सब लिख रहा है। आपको यदि यह तरीका पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करें। यदि यह वीडियो पसंद आए तो जरूर सभी के साथ शेयर करें, डबल टैप। यदि यह वीडियो पसंद ये हम डबल टैप बोल रहे हैं, ये भी लिख रहा है, डबल टैप। आप यह बात ध्यान से सुने कि हम स्क्रीन पर डबल टाइप कर रहे हैं वॉइस इनपुट को स्टार्ट करने के लिए भी और वॉइस इनपुट को बंद करने के लिए भी। चलिए, ये व्हाट्सएप में ज्यादा अच्छे से समझाने से अच्छा हम किसी नोटपैड में समझेंगे। व्हाट्सएप में होता क्या है कि जब भी आप कुछ भी टाइप करते हैं तो फर्स्ट टाइम टाइप करने के बाद कर्सर आपका सेंड बटन पे चले जाता है। ठीक है, तो उसके बाद कर्सर आपको वापस से वॉइस इनपुट पे लाना है एक बार। उसके बाद आप स्क्रीन पर कहीं भी डबल टैप करोगे तो आपका वॉइस इनपुट स्टार्ट स्टॉप आप डबल टैप करके स्टार्ट कर सकते हो। हम इसको अच्छे से समझेंगे किसी नोटपैड में। ठीक है, नोटपैड में चलेंगे हम। यहाँ पर कोई नोटपैड खोलते हैं, इसको ही खोलते हैं। चलिए इस नोट को खोलते हैं। Spell check. Selection mode off. Selection mode on. Spell check. Actions. Editing. Selection. Editing. Selection mode on. ठीक है, हम यहाँ पर सिलेक्शन मोड को ऑफ Selection करते mode हैं। off. No text. बोली को लिखाई में बदलने की सुविधा इस्तेमाल करें। ठीक है, इसको इस्तेमाल करेंगे हम लोग। नमस्कार दोस्तों, आप क्या कर रहे हो। ठीक है, हमने लिखा। अब ये पे देखिए, नमस्कार दोस्तों, आप क्या कर रहे हो। ठीक है, अब कुछ नहीं हुआ, बोलो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, ना ही ये कुछ इश्यू हो रहा है। फिर से देखते हैं। बोली को लिखाई में यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप लोग इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करें। यदि आप नमस्कार दोस्तों, आप क्या कर रहे हो। यदि आपको यह वीडियो पसंद आता है तो आप लोग इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर। ठीक है, ना ही क्लिकिंग साउंड आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है। हम कर क्या रहे हैं, बस हमारा लिखना हो गया तो हम स्क्रीन पर डबल टैप कर दे रहे हैं किसी भी जगह पर। ठीक है, तो ये जो वॉइस इनपुट है वो ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाता है और आपको ये जो साउंड आता है वो नहीं आता है। अब अगर कंटिन्यू लिखना है तो आपको देखना है तो बीच बीच में आपको बस डबल टैप करना पड़ेगा, तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। बस यहाँ पर आपको बोली को लिखाई में बदलने आपका कर्सर है इस पर होना चाहिए, वॉइस इनपुट वाले बटन पर ही होना चाहिए। आप बस टाइप करते रहो। ठीक है, ये देखते हैं। अब आप लोगों को वॉइस इनपुट में प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये जो क्लिकिंग साउंड है ये बिल्कुल भी आपको इरिटेट नहीं करेगा। बस आपको स्क्रीन पर डबल टैप करना है किसी भी जगह पर। डबल टैप कर दिया हमने। यहाँ पर देखिए, नमस्कार दोस्तों, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, सुनिए। नमस्कार दोस्तों, आप क्या कर रहे हो। यदि आपको यह वीडियो पसंद आता है तो आप लोग इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर। अब आप लोगों को वॉइस इनपुट में प्रॉब्लम नहीं आएगी। यह जो क्लिकिंग साउंड है यह बिल्कुल भी आपको इरिटेट नहीं करेगा। बस आपको स्क्रीन पर डबल टाइप करना है किसी भी जगह। ठीक है, तो जैसे हम बोल रहे हैं वैसे वो लिख भी रहा है। बस सिंपल आपको सोल्यूशन आपका है। आपको बस स्क्रीन पर जब भी आप लिख रहे हो, ये हमने नोटपैड में दिखाया। व्हाट्सएप में बस हमने जैसे कहा कि आप जब लिख रहे हो तो आपको एक बार कर्सर वॉइस इनपुट पे लाना होगा। उसके बाद आप डबल टैप वाला जो फीचर है उसका यूज करके आप इजीली वॉइस टाइपिंग कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। कॉन्सेप्ट को समझना है। ओरली एक बार फिर से यहाँ पर बताते हैं, और यहाँ पर सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अगर हम अच्छे से समझा पाए हैं या नहीं समझा पाए वो आप लोग बताइएगा, क्योंकि हम कोशिश करते हैं अच्छे से समझा पाए।
समझना, अगर आपको नहीं आता दोबारा से आप वीडियो देखिए और समझिए उस कॉन्सेप्ट को। ओरली एक बार फिर से बताते हैं कि आप जब भी वॉइस टाइपिंग करते हो, आपका कर्सर वॉइस इनपुट पे आता है और जैसे आप वॉइस इनपुट पे क्लिक करके कुछ बोलना स्टार्ट करते हो, एडिट बॉक्स में कुछ भी लिखा जाता है। तो अगर वो व्हाट्सएप का एडिट बॉक्स है तो मैसेज का जो कर्सर, मतलब आपका टॉकबैक का जो कर्सर है, ऑटोमेटिकली सेंड बटन पे चले जाता है। तो आप कहीं भी डबल टैप करोगे तो मैसेज सेंड हो जाएगा। तो ये तरीका व्हाट्सएप में काम नहीं करेगा पहली बार में। लेकिन अगर आप उसको इस तरह से यूज करते हो, वॉइस इनपुट पे कर्सर लाया, पहले आपने लिखा नमस्कार, फिर आपने वॉइस इनपुट पे कर्सर लाया, और अब एक बार कर्सर वॉइस इनपुट पे आ जाने के बाद दोबारा से आप डबल टैप करके वॉइस इनपुट वाला फीचर यूज कर सकते हो। आपका लिख कर हो गया, डबल टैप करो, चेक करो, फिर डबल टैप करो, चेक करो, फिर डबल टैप करो। ऐसे करके आप वॉइस इनपुट इजीली कर सकते हो। कोई अदर जगह है, नोटपैड है मान लीजिए कोई, तो आप सिंपल वॉइस इनपुट पे डबल टैप करो, अपना लिखना हो गया, चेक करो, फिर वॉइस इनपुट पर जाओ, डबल टैप करो, रोकने के लिए फिर से डबल टैप कर दो। मतलब टेक्स्ट रीड करने से पहले आपको स्क्रीन पर डबल टैप करना है। ये माइंड में आपको रखना है कि जब भी आप स्क्रीन पर टच कर रहे हो उससे पहले आपको स्क्रीन पर डबल टैप करना है, तो आपका जो क्लिकिंग साउंड है वो नहीं आएगा। अब ये प्रॉब्लम ना आए इसीलिए ये टेम्पररी सोल्यूशन है। बाकी परमानेंट सोल्यूशन आप लोगों को खुद ही करना है। आपको बस जाके फीडबैक देना है, फीडबैक दोगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ पाए होंगे, हम अच्छे से समझा पाए होंगे। थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं समझाने में कई बार, क्योंकि चीज़ें ही ऐसी होती है। ये बस एक तरह के जुगाड़ है ना, और कुछ नहीं है। वो आप लोगों को अप्लाई करने होते हैं और चीज़ों को समझना होता है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करोगे, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करोगे, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करोगे। मैं मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप अबाउट पेज में है, आप लोग जाके जुड़ सकते हो। techassistant4blind.com पर विजिट जरूर करें। मैं था जीतूराज, जय हिंद।